जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बारकातुहू। उम्मीद करदा तमाम दोस्त ठीक हो सो और इंशाल्लाह तमाम दी मालदारी भी फिट हो सी। ते अज दी वीडियो भाई जान कि बकरियां या बकरियां दे अक्सर जेह्ड़ा ना ओह् गले खराब हो वैंदे न, यानी कि उन्हां दे फेफड़े और जिगर तबाह हो वैंदे न खांसी दी वजह तो, जेह्ड़े खसूसन बलवाली बीतल बकरियां बकरे न उन्हां दे, क्योंकि नकोड़े होंदे न कुड्डे, साह लैना होंदा मुश्कल ते उन्होंने खांसी जुकाम ये मामूली केस है। 2-4 दिन अगर इस बलवाली बीतल या पटवारी बीतल जे बकरी या बकरे की केयर ना करो जिन्हों के चंगे नकोड़े तो भाई जानो इस प्रॉब्लम नाल 2-4 होंदे न। ठीक है, जिन्हें शिकारियां भी बकरे चंगे रखे हैं, बकरियां चंगियां रखियां उन्होंने पता है वो पूरी ट्रीटमेंट करते हैं। उन्होंने तरीकाकार के वे किस तरीके नाल ट्रीटमेंट करनी। एक तो जिस टाइम भी तुम सुबह बकरियां को जाना भाई जान कपड़ा से लाना, कपड़ा से के ਲਈ बैना एक बार बकरियां सारे दे मूँह समझो तुम साफ करने, यानी कि नासां तुम साफ सुथरे कपड़े नाल साफ करनी ही करनी है। उस अलावा भाई जान सप्लाई ने लेक्चरी एक है दवाई, ये भी दवाने के फायदे वगैरह दसदे हाँ, तो नाल एक है नुस्खा है, ये भी इंशाल्लाह शेयर करते हैं सारी गलबात। ठीक है, तो भाई जान वो जितने भी बलवाली बीतल बकरियां के शौकीन हैं वो समझते हैं इस चीज़ को। ठीक है, तो आने अपने नुस्खे की तरफ। नुस्खे के भाई जान पहली चीज़ के वे तुम ले लेना 1 कप पानी का, 1 कप क्या कहीं ले लेना पानी का, तो 2 चम्मच ले लेना खालस शहद, चाहे छोटी मक्की दे चाहे वड्डी दे, 2 चम्मच जरा ना खालस शहद ले लेना। ये नुस्खा मेरे बड़े ही मोहतरम उस्ताद हैं उन्होंने दसे, तो चंद दिन पहले मेरा अपना बकरा मतलब इस मसले नाल खांसी जुकाम नाल 2-4 होया, तो खीर खाना पीना भी छट गया। तो मैं आख्या चलो नुस्खा आजमाया तो संगिया नाल लाजमी शेयर करिए ताकि इस बहाने किसी होरी दे जानवर बच जावे। ठीक है, तो क्योंकि बलवाली बीतल जितने भी जानवर हैं बहुत ज़्यादा भाई कीमती। ठीक है, तो अगर एक नुस्खा नाल ठीक हो जाए या इंजेक्शन अच्छे नाल ठीक हो जाए तो फिर और के लेना बंदे। भाई जान 2 चमचे तुम शहद दियाँ लैने नहीं, शहद कोशिश करनी कि खालस होना चाहिए। ठीक है, एक नाल तुम लै लेना नींबू। ठीक है, तो नींबू जड़ा लेना वो तुसी 1 कप पानी दे विच निचोड़ना है। ठीक है, या तुसी 2 चमचे जड़ा ना शहद दियाँ वो तुसी उस कप दे विच हौली हौली करके मिला लैनियां। ए नींबू है भाई जान, तो नींबू असी ये शामिल करते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, तो नींबू शामिल करके असी इस पानी नाल ला लसां। ठीक है, तो उस तो बाद 2 चमचे जड़ा ना वो शहद दियाँ वो शामिल कर लसां। ठीक है, तो नाल एक दवाना वलायती नुस्खा भी दिसां इंशाल्लाह। इंजेक्शन जड़ा वो तुसी केड़ा लाना, जड़ा करामत इंजेक्शन है वो तुसी ला लेना। ठीक है, तो ये भाई जान 2 चमचे जड़ा ने मैं पानी दे विच शामिल करन लगा। ठीक है, वीडियो गौर नाल वेखनी, बिल्कुल आसान नुस्खा है तो बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ठीक है, लखां दा तुहाडे जानवर बच सकदा इस खांसी नज़ले जुकाम। और अगर फेफड़े ख़त्म हो गए, फेफड़े तो बहुत ज़्यादा बलगम जम चुकी है। ठीक है, बकरे नाकारा हुए पैन। ठीक है, जुकाम खांसी वैंदा ही नहीं पे, तो वो वास्ते बड़ा अच्छा सही चंगी तरह जड़ा ना चम्मच तुसी 2 चमचे जड़ियाँ तुसी डालनियां न वो चंगी तरह भाई जान हिला लैनियां। ठीक है, जितना अच्छा तुसी मतलब हिला ला सो इतना अच्छा वो एक नुस्खा तुहाडा तैयार हो जासी। ठीक है, तो ये शहद भी शामिल कर लेना पानी विच। पानी जड़ा ना फ्रैश होना चाहिए, ना बाला ठंडा होवे तो ना बाला जड़ा ना वो गर्म होवे, फ्रैश पानी विछा गड़े तो हो जावे। ठीक है, वो 2 चमचा तुम शहद दिए शामिल कर लैनियां। ठीक है, इस तरह। ठीक है, फिर उन्होंने मिक्स कर लेना। ठीक है, उस बाद तुसी क्या करना, उस तो बाद तुसी विच पूरा दी पूरा एक नींबू जड़ा ना निचोड़ लेना। इस तरह तुहाडा नुस्खा इंशाल्लाह वैसे तैयार भाई जान। नुस्खा तैयार करने तो बाद तुसी क्या करना है, हुण बकरे पिलाना है। तो हुण वीडियो ख़त्म नहीं होगी, वीडियो ध्यान नाल सुननी। ठीक है, पूरी वीडियो वेखनी तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा भाईजान फ़ायदा हो सी। ठीक है, नींबू विच पूरा निचोड़ के भाईजान तुसी लै लैनी सरंज। ठीक है, सरंज दे नाल बकरे या बकरी पिवाना या वैसे अगे कर देना, अगे करो पी जासी इंशाल्लाह। मिट्ठा होना ना तो बकरा बड़ा खुश हो के पीसी, जानवर दे मुँह अगे करसो तो वो पी जासी किसी खुले बर्तन जे अगर ना पीवे तो फिर कोशिश करनी सरंज नाल। उस तो बाद तुसी घंटा 2 वेट करना है इंशाल्लाह। जेड़ा बलगम हो सी खांसी जुकाम हो सी इंशाल्लाह बाहर पटी सी, अगर पटीवे
ਤੁਸੀਂ ਭਾਈਜਾਨ ਕਪੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉਸੀ ਗਿੱਲਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਨੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक खैर की ते सेहतमंद होवे सी। ठीक है, ये नुस्खा तैयार मैं करदा पिया, तुसीं नाल वेखदे रहो। ठीक है, तो ये भाईजान तैयारी मेन चीज़ होंदी नुस्खे की तैयारी। अगर ये तुहानूं समझ आ गई तो ये समझो तुसीं जेह्ड़ा ना वो मतलब ढेर सारे रुपइयां दा हाल जेह्ड़ा ना वो कड्ढ लिया। उस तो बाद भाईजान एक डूआ सोल का इंजैक्शन है। ठीक है, डूआ सोल इंजैक्शन बहुत ही करामत इंजैक्शन है। ठीक है, ये डिफरेंट जड़ा ना तरीके नाल लाना मतलब डिफरेंट बीमारियां वास्ते लाया जाता है। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखना कि जानवर नूं जिस टाइम भी मतलब तुसी कोई इंजैक्शन लाना तो तुसी एक चीज़ ये गौर नाल वेखी रखनी कि जानवर का टैंपरेचर लो वे तो वो डॉक्टर नाल मशवरा कर लेना कि हुण भाईजान बकरे का टैंपरेचर लो वे, हुण बकरी का टैंपरेचर हाई है। टैंपरेचर के बारे तुहानूं कितों पता लग सी? टैंपरेचर भाईजान तुसीं जानवर के कन्ने ते हाथ लै सो ना कान है दो ते हाथ लै सो कान तुहानूं ठंडे या गर्म पता लग वैसी। ये आसान जिहा हाल है अगर टैंपरेचर गेज नहीं तुहाडे कोल तां। ठीक है, अगर तो टैंपरेचर डाउन है तो फिर कोशिश करनी कि टीका नहीं लाना, बाकायदा डॉक्टर नाल मशवरा कर लेना, मशवरा करके तो टीका लाना है। ठीक है, अगर टैंपरेचर तुहानूं मुनासिब सही होंदा, जानवर चल फिर रहा, ठीक है, जानवर फ्रैश है तो फिर तुसी इंजैक्शन ला सकते हो। अगर जानवर ना फ्रैश होवे तो भाईजान इंजैक्शन खुद ही जड़ा ना वो नहीं लाना। ठीक है, असी उस्ताद वाकई हाँ, लेकिन बात भी जड़ा ना तुसी मतलब मशवरे तो बगैर नहीं चलना। हर पॉइंट ते जड़ा ना वो मशवरा बड़ा ज़रूरी होंदा। तो तमाम दोस्त एक दूसरे नाल नुस्खे टोटके शेयर कीते करो तो तां ही नॉलेज वधदा है। ठीक है, जितना सी मतलब एक दूसरे नाल नुस्खे टोटके शेयर करसां इतना साडा नॉलेज वधसी। ठीक है, डूआ सोल का इंजैक्शन जड़ा ना भाईजान ये 50 ml का है। ठीक है, तो ये कीमत तकरीबन 850 रुपया। ठीक है, तो ये इंजैक्शन तको ना काफ़ी बीमारियां वास्ते। ठीक है, सोजश वास्ते, नमूनिया वास्ते, पेचस यानी कि मोग या वाह वास्ते, ठंडा की सोजश वास्ते, खांसी बुखार वास्ते, गल घोटू वास्ते, जख्मां वास्ते, सूजन वास्ते, बुखार वास्ते, मतलब 1 मिलीमीटर तुसीं 10 किलोग्राम ये भट्ठियां दे विच लाउणा है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा फायदेमंद इंजैक्शन ये तकरीबन हर गोट फार्मर को होना चाहिए। ठीक है, क्यों इतना अच्छा इंजैक्शन है। ठीक है, कम अज़ कम 9 तो 10 बीमारियों वास्ते मतलब एक इंजैक्शन यूज़ होता, 850 का इंजैक्शन है। ठीक है, तो ये भाईजान इंजैक्शन लाजमी रखो जितने भी गोट फार्मर हो। ठीक है, तो इस तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सी। उस अलावा भाईजान है एक सप्लाई इलेक्ट्रिक मिलती है। ठीक है भाई, ये भी ना खांसी जुकाम वास्ते होंगी, लेकिन ये भाईजान तो ज़्यादा इस्तेमाल जड़ा ना ये जानवर के फेफड़े ख़त्म कर देंदा। तो कोशिश करनी भाईजान तो ज़्यादा इस्तेमाल जानवर को नहीं करवाना। ठीक है, थोड़े इस्तेमाल करवाना। थोड़े इस्तेमाल तो मुराद ये कि यानी कि तुम 2-3 दिन दो, अगर तो जानवर ठीक होंदा तो ठीक है, अगर नहीं होंदा तो लगातार ना दो, क्योंकि ये नुशादर होंदा है। ठीक है, तो वो जड़ा ना तो उस अलावा नमक वगैरह। ठीक है, उसदे नाल जानवर हड्डू खराब होंदा, जानवर खराब होवे तो बाद मसला बनदा। डूआ सोल अच्छा इंजैक्शन इस्तेमाल करो जी भाईजान। हुण वीडियो अगर चंगी लगी, गल मेरी कोई दिल लगी तो चैनल कर लो सब्सक्राइब, लाइक दा बटन भी दबा दो। अगर कोई होवे गोट फार्मिंग के रिलेटेड मसला परेशानी तो जनाब मैं हाज़र हाँ। ठीक है, कमेंट्स करके लाजमी पता कर सकते हो। ये नाल ही इजाज़त चाहसां आखसां भाई हसदे रहो तो वसदे रहो, उच्चियां टालां ते बवो। अल्लाह सोहने दे हवाले।